गल गलत ना करन लगे। पहले नंबर ते साडे उस्तादे मोहतरम उस्ताद चौधरी मोहिन नवाज साहब जनाब, फिर राजा सदात साहब जनाब मोहरी शरीफ, राजा उमर साहब मलक उमर साहब जनाब दीना नकोदर दे जी मलक उमर जी पता। उसकी बाद जनाब साडे दोस्त ने कि जनाब दुबई होंदे ने चौधरी जनेर साहब, पार्टी ने बहुत तावन साडे नाल कीता और बढ़ चढ़ के तावन कीता, लेकिन टेंशन नहीं लैनी किसे किस्म दी, असि 24 घंटे तुहाडे नाल आ हर वेले तुहाडे नाल। जिहड़ी तुहाडी टीम है माली जानी जिथे तक तावन साडे कोल हो सके, जिहड़ी तुहाडी टीम सी, जिहड़ा तुहाडा नैटवर्क सी, जितने भी तुहाडे साथी सन, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਕੰਮਲ ਇਤਮਾਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਸਕਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਇਹਨੂੰ ਇਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਆ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਂਦਾ ਵੀ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਉਸਤਾਦਾਂ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਪੀਰ ਭਾਈਆਂ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ, ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਚੰਗੀਆਂ ਕਰੇ। ਹੁਣ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜਨਾਬ ਕਾਇਦ ਨੇ ਉਸਤਾਦ ਬਖੀਤ ਰਮੇਸੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਉਸਤਾਦ ਮੋਹਿਨ ਨਵਾਜ ਘੁੰਮਨ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਰਾਜਾ ਸਾਦਾਤ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਕੰਮਲ ਕੋਆਪਰੇਟ, ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਕੰਮਲ ਦਾਤ, ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਕੰਮਲ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ, ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਲੋਕ ਲਾਈਵ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਲਾਈਵ ਹੈ ਜੀ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਗਲਤ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਸੁਰ ਗਲਤ ਹੈ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਸਤਾਦ ਸਾਜਿਦ ਬੰਡ ਸਾਹਿਬ ਆ ਲਾਈਵ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ। ਜੈਦ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਅੱਲਾਹ ਮਾਫ਼ ਕਰੇ, ਤੋਬਾ ਅਸਤਗਫਾਰ, ਤੋਬਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸਾਂ ਇਸ ਕਾਬਲੀ ਨਾ ਸਾਂ ਕਿ ਇਤਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਕਮ ਦੀ ਬਾਗੀ ਜਿਹੜੀ ਸਤਹਿ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਇਤਨੇ ਵਸਾਇਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਲਿਆਂਦਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਲ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਫਜ਼ਲੋ ਕਰਮ ਨਾਲ, ਇਹ ਉਸਤਾਦ ਚੌਧਰੀ ਮੋਹਿਨ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ, ਰਾਜਾ ਸਿਧਾਰਥ ਸਾਹਿਬ, ਮਲਕ ਉਮਰ ਸਾਹਿਬ, ਬਾਕੀ ਸਾਡੇ ਜਨੇਦ ਭਾਈ ਨੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਭਾਈ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਭਰਪੂਰ ਤਾਮਨ ਰਿਹਾ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਕੀਤਾ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮਲਕ ਸ਼ਰੋਲ ਦਾ ਬੜਾ ਬੜੇ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਸਾਥ ਜੀ ਜੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਘਰ ਕੋ ਫੰਕਸ਼ਨ ਸੀ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਵੀ ਸਿੱਕੇ ਦੇ ਦੋ ਰੁੱਖ ਨੇ ਉਲਟਾ ਸਿੱਧਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਮਾਲ ਦਾ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਨਿਆ, ਔਰ ਮੈਂ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਇਕੱਠੇ ਸ਼ੌਕ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਤੇ ਮੁਕੰਮਲ ਇਤਮਾਦ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਮਲਕ ਸ਼ਰੋਜ਼ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਅਰਸਾ ਤੋਂ ਸ਼ੌਕ ਕਰ ਰਹੇ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਤੇ ਕਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਤਾਈ ਦਰੋਂ ਮਾਇਤ ਹਾਸਲ ਹੈ ਜੀ? ਬਿਲਕੁਲ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਭਾਈ ਨੂੰ, ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਉਹ ਵੀ ਉਸਤਾਦ ਮੋਹਿਨ ਨਵਾਜ਼ ਕੋ ਮੰਨਦੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਨੇ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਲ ਫੁੱਲ ਥਰਾਇਦ ਨੇ, ਉਹ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਦਿਲ ਕਰਿਆ ਮੇਰੇ ਮੈਂ ਮੁਕਾਬਲੇ ਤੈਅ ਕਰਾਂ, ਉਸੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਹ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਬੂਤਰ ਦੇਵਾਂ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਲਵਾਂ, ਉਸਦੇ ਕਦੇ ਕੋਈ ਦਿਲਚਸਪੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਆ, ਮੁਕਾਬਲੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਤੈਅ ਕਰਦੇ ਹੋ ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਰ ਲੈਣ ਚਾਹੇ ਉਹ, ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਫੁੱਲ ਫਲੈਜ ਫੁੱਲ ਜੀ, ਕਿਤਨੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਪੋਸਟ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਉਹ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦਾ ਫਲਾਣੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਤੈਅ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਕਮਾਲ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਜੀ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜੀ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਤੇ ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੁਸ਼ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੌਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਇਮੇਜ ਜਿਹੜਾ ਕਾਇਮ ਰੱਖਿਆ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਸ਼ੌਕ 'ਚ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਾਇਆ, ਮੁਤਾਰਫ ਕਰਾਇਆ ਆਪਣੀ ਕਿਮਿਆਗਿਰੀ 'ਤੇ, ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ 'ਤੇ, ਇਹ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਇੱਕ ਬੜੀ ਮਿਸਾਲ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਉਸਤਾਦ ਮੋਹਿਨ ਨਵਾਜ਼ ਘੁੰਮਣ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਉਹਦੀ ਮਾਵਨਤ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਆਇੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕਬੂਤਰ ਉਡਾਏ ਜਾਣਗੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਤੈਅ ਹੋਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਅੱਛਾ ਸ਼ੌਕ ਦੇਖਣਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਔਰ ਬੜੀ ਸ਼ਿੱਦਤ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੈ ਅਗਲੇ ਸੀਜ਼ਨ ਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਤੈਅ ਹੋਏ ਅਤੇ ਹੋਣਗੇ ਜ਼ਰੂਰ, ਅਤੇ ਅਗਰ ਅਗਰ ਉਸਤਾਦ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵਨ ਟੂ ਵਨ ਬਾਜ਼ੀ ਮੁਕਾਬਲੇ ਤੈਅ ਕਰੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਨਾ ਬਿਸ਼ਾਨਾ ਉਸਤਾਦ ਮੋਹਿਨ ਨਵਾਜ਼ ਘੁੰਮਣ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਉਸਤਾਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਚੁੱਕੇ ਤਰਾਏ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਲੇ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਗਰ ਉਹ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਹਾਲਫੀਨ ਨੇ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਛੱਤਰ ਉਹ ਛੱਤਰ ਉਹ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਅਸਾਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਕਿਸੇ ਕੋਨੇ 'ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਹਾਲਫ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਰੀਤ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਛੱਤ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਤੈਅ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਛੱਤ ਦੇ ਸਕਦੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਦੇ ਸਕਦੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ।
ਜੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਕਿਸੇ ਕੋਨੇ 'ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਰੀ ਫਕਰ ਹੈ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸਤਾਦ ਦੇ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਦੇਵੇ ਜੀ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਡੀ ਛਤ ਆਜ਼ਾਦ ਹੈ ਅਸੀਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕਰਾਂਗੇ ਦੇਖੋ ਜੀ ਉਸਤਾਦ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਸਤਾਦ ਉਹ ਉਸਤਾਦ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਆਪਰੇਟ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅੱਗੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਭਰਪੂਰ ਤਾਵਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਔਰ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਗਿਰਦੀ ਦਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਸਾਡੇ ਉਸਤਾਦ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਤਨਾ ਕੋਆਪਰੇਟ ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮਾਲੀ ਜਾਨੀ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਤੇ ਅੱਛੇ ਉਸਤਾਦ ਦੀ ਕੋਈ ਐਸੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਦੱਸੋ ਉਸ ਦਿਨ ਜ਼ੈਦ ਭਾਈ ਕੋ ਜਿਸ ਦਿਨ ਉਹਦੇ ਲਾਹੌਰ ਮੁਕਾਬਲੇ ਤੈਅ ਹੋਣੇ ਸਨ ਜੀ ਫਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਦਿਨ ਜਾਣਾ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਵੇਰ ਆਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਹੈ ਉਸਤਾਦ ਮੋਹਤਰਮ ਸਾਡੀ ਵੀ ਛਾਤੀ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵੀ ਮੁਕਾਬਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੈਅ ਕਰਨੇ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਅਗਰ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਸਿਰਫ ਲਾਹੌਰ ਤੇ ਸਿਆਲਕੋਟ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਤੈਅ ਹੋਏ ਔਰ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਇਹ ਮੁਕਾਬਲੇ ਜਨਾਬ ਮੇਰੀ ਬਾਹਰ ਲੱਗਣਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਛਤ ਪਹਿਲੇ ਆ ਰਹੇਗੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਕਬੂਤਰ 11 ਤੁਸੀਂ ਉਡਾਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜੈਸਾ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਮੁxtਲਿਫ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤਾਂ ਮੁxtਲਿਫ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅੱਛਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜੈਸਾ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਤਿਆਰ ਤੇ ਇੱਕ ਜੈਸੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਥੋੜਾ ਸਾਰਾ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਮੁਕਾਬਲੇ ਸਾਡੇ ਸਲਚੀਤ ਦੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਸਨ ਜੀ ਜੀ ਐਵਰੇਜ ਜਵਨ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਰਸੇ ਨਾਲ ਬੰਨਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸਭਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਗਏ ਸਾਡੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਸਨ ਇੱਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਝ ਗਏ ਜਿੱਥੇ ਇੱਟ ਖਤਮ ਹੋ ਬਾਦੀ ਕਰ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ 3-4-5 ਕਬੂਤਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਫਿਰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਤਿਆਰ ਕਰਨੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਜੀ ਠੀਕ ਕਿਉਂ ਹਨੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਆ ਐਦੀ ਐਦੀ ਕੋਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਕਹਿ ਚੁੱਕੇ ਆ ਕਿ ਚਲੋ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਿਮਿਆਗਰੀ ਇੱਕ ਲੈਦਾ ਬਾਦ ਜਦੋਂ ਸਟਾਰਟ ਤੋਂ ਕਬੂਤਰ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਤੇ ਨਾਈਟ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਣ ਲਈ ਵੀ ਕੋਈ ਖਾਸ ਟਿਪਸ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਉਹ ਫਿਰ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਭਾਈ ਜੀ ਡਿਫਟੀ ਦੇਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਸਰਦੀ 'ਚ ਵੀ ਬਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਵੈ ਗਰਮੀ 'ਚ ਵੀ ਬਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਵੈ ਉਹ ਫਿਰ ਕੁਝ ਭਾਈ ਐਸੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਮਾਲੀ ਹਾਲਾਤ ਨਾਲ ਠੀਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਰਮੀ ਲੱਗਦੀ ਉਹ ਫਿਰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਏਸੀ 'ਚ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਫਿਰ ਕਬੂਤਰ ਵੀ ਜਿਸਮ ਟਾਈਮ ਆਉਂਦਾ ਉਹਦੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਏਸੀ ਲਾ ਪੈਂਦੇ ਦੇਖੋ ਜੀ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਕਰੋੜਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਨਵੈਸਟ ਕੀਤਾ ਇਸ ਸ਼ੌਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਛੱਤ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਇੱਥੇ ਖਲੋਣ ਲਈ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਥੋੜੀ ਜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਅਗਰ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਲੋਕ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਿਆ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਕੇ ਸ਼ੌਕ ਦੇ ਸਿਲਸਿਲੇ 'ਚ ਬੋਲਨੇ ਬਰੋ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਭੇਜ ਰਹੇ ਤੇ ਮਹਾਵਤ ਤੇ ਕੁਛ ਤੇ ਬਦਾਮ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਸਤੂਰੀਆਂ ਜੈਦ ਭਾਈ ਪਤਾ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇੱਕ ਮੈਂ ਮਖੜਾ ਹੋਣ ਲਗਾ 12 ਮਹੀਨੇ12 ਮਹੀਨੇ ਬਸ ਇਹਨਾਂ ਚ ਰਹਿਣਾ ਮੈਂ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਆਵਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ਲਵਾਰ ਕਮੀਜ਼ ਪਾਵਾਂ ਕਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਛਾਣਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਵੀ ਅੱਛਾ ਖਸੂਸੀ ਡਰੈਸ ਇਹ ਸਿਰਫ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਰੱਖਿਆ ਜੇ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਆਣਾ ਤੇ ਇਹ ਡਰੈਸ ਹੈ ਇਹ ਡਰੈਸ ਹੈ ਮੈਂ ਉਰਾਈ ਨੂੰ ਦੇਖੀ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵਾਹ ਅਗਰ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਸ਼ਾਦੀ ਵਿਆਹ ਤੇ ਗਿਆ ਹਾਂ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਗਮੀ ਤੇ ਗਿਆ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕੱਪੜੇ ਜੇ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਪਾ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਨਸ ਕੇ ਨੰਦਰ ਇਹਨਾਂ ਕੇ ਨਵਾਂ ਬੰਦਾ ਕਿਹੜਾ ਆ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋ ਆਖਰੀ ਔਰ ਇਹ ਬੜਾ ਅਹਿਮ ਸਵਾਲ ਔਰ ਬੜੀ ਅਹਿਮ ਗੱਲ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮਾਦੀ ਤੁਹਾਡੀ 8 ਵਜੇ ਬਹਿੰਦੀ ਰਹੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜਾਲ ਕੋ ਲਾਓ ਤੇ ਉਹਨੇ ਬਹਿਣਾ ਇਹ ਗੱਲ ਸਹੀ ਹੈ ਇਹ ਗੱਲ ਅੱਜ ਦੱਸ ਦਿਓ ਜ਼ਰ ਭਾਈ ਪਤਾ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੈਂ ਅਸਲ 'ਚ 24 ਘੰਟੇ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ 20 ਘੰਟੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੁੰਦਾ ਵਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਆਹਰ ਵੇਲੇ ਵੀ ਮਾਲਕ ਦੀ ਪਛਾਣ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕਰਦੇ ਤੇ 20 ਕਬੂਤਰ ਹੀ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਕਬੂਤਰ ਇਸ ਮਾਰੇ ਸਿੱਧੀ ਕਰਦੇ ਅੱਛਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਛੱਤ ਤੇ ਆਓ ਟੋਟਕਾ ਉਹ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਸਟਾਰਟ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਐਂਡ ਤੱਕ ਸੁਰਖਸ਼ਲ ਟੀ ਪਜਾਮਾ ਪਾਈ ਰੱਖਿਆ ਇਹਦੇ ਚ ਕੋਈ ਖਾਸ ਕੋ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਜੈਦ ਭਾਈ ਰੰਗ ਹੈ ਮੇਰੇ ਜਾਲਾਂ ਦਾ ਸੁਰਖ ਅੱਛਾ ਕਬੂਤਰਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਰੰਗ ਲਾਣਾ ਸੁਰਖ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਵਰਦੀ ਵੀ ਸੁਰਖ ਹੀ ਰੱਖੀ ਅੱਛਾ ਪੂਰਾ ਲਾਲੋ ਲਾਲ ਕੀਤਾ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਰੰਗ ਨਾਲ ਕੋ ਖਾਸ ਬਸ ਇਸ਼ਕੀ ਸਮਝ ਲਵੋ ਕਬੂਤਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਸੰਦ ਹੈ ਉਹ ਮਾਦੀ ਵਹਾਓ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਫੁੱਲਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਸ਼ੌਕ ਕਰਾ ਨਾਨ ਸੋਟ ਮਿਲਿਆ।
देखें जी ये चूंकि हम लाइव चला रहे थे तो ये भी शौकीन है, तौसीफ नायन का नाम है। और जब जब इन्हें पता चला लाइव इन्होंने देखा ना, तो ये गिफ्ट इनके लिए लेकर आए हैं अपने उस्ताद के लिए। फूल मादे वाली जो मादी उड़ी है ना, उनके लिए खसूसी गिफ्ट मशीन महल्ला से लेकर आए हैं। ये एलईडी है, तो ये इन्होंने गिफ्ट दिया है। चूंकि आज लाइव हम चला रहे हैं तो लाइव ये इन्होंने देखा है, तो ये वहां से उठाकर अपने उस्ताद को सिर्फ फूल वाली मादी के लिए लेकर आए। तो ये देखें, ये भी शागिर्द हैं, अपने उस्ताद से कितना इनका लगाव है, कितनी मोहब्बत है, कितना प्यार है, कितना खलूस है, और इस शौक से कितनी इनको मोहब्बत है कि तकरीबन 8 किलोमीटर ये सफर करके आए। तो इनका बहुत शुक्रिया इनके उस्ताद के। ये शागिर्द हैं आप, इनके तौसीफ नाम है आपका, मशीन उस्ताद जी, अपने शागिर्द के मुतल्लिक वह सब अल्फाज बताए। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैंने देखा शौक देखा कबूतर का जी, जी अच्छे कबूतर बनाए हुए ने, और आप भी माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं जनाब। तकरीबन 1.5 महीना 2 महीना हो गए उन्होंने शहीदी की, उन्होंने तैयार की जी, ठीक हो गए इंशाल्लाह। शौक भी बहुत है इन्होंने, अल्लाह की मेहरबानी ना होया, अच्छा इंशाल्लाह भी परफॉर्म कर। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया, अल्लाह खुश हो। मतलब कई बंदे कहते ना, और देखो जी असल उन्हें दिखाई ही नहीं थी, हाँ जी पता नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरे हाथ में वो मादी है जिसने रिकॉर्ड परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया और 9 उड़ाने पहले दिन पंजाब की टॉप प्रवास 8:29 पर ये मादा बैठी थी, तमाम छतों को जीत कर, पूरे पंजाब को जीत कर। और ये देखिए स्टैंप अभी भी लगी हुई है, चूंकि लोग कहते हैं कि स्टंप नहीं थी कबूतर को, जेड से उड़ी हुई है कितने महीने हो गए हैं। और ये वो मादी है जिसने पूरे पंजाब में 8:29 और दूसरी उड़ान में, चूंकि मौसम बहुत ख़राब था, ये 4:18 पर बैठी थी, तीसरी उड़ान में फिर 7:48, फिर 7:32, फिर पूरे 8:00 और पांचवी उड़ान में 8:00, छठी उड़ान में 8:07, सातवीं उड़ान में 7:45 और आठवीं उड़ान में 7:50 पर ये आपके सामने उनकी ये दुम, ये उनकी क्लोज आईज, और ये देखें उनके वो कलर भी जो दोबारा इसको लगाया गया था, और ये सामने बिल्कुल आपके, ये वो फूल वाली मादी है जिसको पिछले दिनों लाइव चलाया था, और एक स्पेन से एक आदमी ने इन्हें सोने के जो रिंग्स थे वो भी इनको, और आज एलईडी भी वो देखी इनके शागिर्द स्पेशली इस मादा के लिए आए, देने के लिए आए। दूसरी दो बार ए मादी जैद भाई, ए मादी नहीं, अल्लाह पाक की जिंदगी करे तो इंशाल्लाह जी जिंदगी हुई, अगों भी 2021 भी अल्लाह की मेहरबानी नाल इन्ना कारा ये रिकॉर्ड कायम कर अल्लाह दे हुक्म नाल इंशाल्लाह जी जिंदगी हुई। बिल्कुल जी, क्या बात, कबूतरी नहीं है फखरे दुनिया में, ये शेर नहीं है, शेर बिल्कुल शेर नहीं है, इन्हें पंजाब के रिकॉर्ड बनाए हुए हैं समय के, अल्लाह की मेहरबानी नाल ये शेर नहीं है पूरी समय के। ये वो मादी है जो 9th उड़ान में जी, जो 9वीं उड़ान में उस दिन मौसम बहुत गर्म था और बहुत लोगों के कबूतर सुबह ही बैठ गए थे और जो रह गए थे वो आए ही नहीं थे, लेकिन ये वो वाहिद मादी है जो दो मादियों दोनों
पौने आठ बजे के करीब बैठी थी, एक साजिद साहब के हाथ में है, इसको बोलते हैं हाजी वाली। ये देखें आपके सामने ये तीनों मादी हैं, हमने आपको शौक कराया, और ये हाजी वाली मादी है, हाजी साहब वाली मादी है। ये उस दिन 9:14 में पौने आठ बजे 7:45 पर बैठी, उससे पहले भी ये 7:30 बजे 7:15 बजे ये उनके ये पाओ, ये पंजाब की रिकॉर्ड होल्डर मादी हैं तीनों, एक फूल वाली और ये हाजी वाली है। इनका कलर भी देखिए, अभी तक वो जेड़ का रंग इनके बगल में वाजिया नजर आ रहा है, और ये तीनों रिकॉर्ड होल्डर मादी हैं। ये वो बाबे वाली मादी है जी, ये भी पौने आठ बजे बैठी थी। 2019 पते साडे मुकाबला सी जिसका फाइनल, उस दिन 8:10 बैठी। ये पिछले साल भी 8:10 पर जब पिपला में मुकाबले थे ये बैठी थी, 8:10 पर। ये इनकी दुम है और ये इनके पांव हैं। ये तीन रिकॉर्ड होल्डर मादी हैं और बहुत बड़े, पांच साल हो गए, ये पांच साल हो गए हैं, हर साल 8 बजे बैठा है, और इसका रिकॉर्ड है इस मादा का कि ये हर साल 8 बजे के बाद बैठी जाऊंगा। 5 साल हो गए हैं, जहां तक लोग कहते हैं ना इनका साइज बड़ा है, इतना होना, इनका कोई साइज नहीं है। ये इन्होंने फूल नाम रखा है ना, फूल ऐसे नहीं रखा, ये तीनों फूल है, और जिस ये मैंने पकड़ी है ना तीने, ये तीने फूल वाली है, और मुझे फूल वाली से ये ज्यादा अच्छी लगी, बहुत, और ये बहुत कमाल मादी है। ये सलारा कबूतर है, ये भी इस कंपटीशन में था जो 1-to-1 बाजियां थी पंजाब लेवल पर, जो कंपटीशन है उसमें थे, परफॉर्म करते रहे हैं। ये इनकी क्लोज आईज, ये इनकी दुम का, ये इनके परों की शेव देखिए, ये देखें जी 22 नंबर कबूतर था ये, ये भी इस कंपटीशन में जो जेड़ के उड़ाया गया था उसमें 5-6 बजे की बाद की परवाजें हैं, बहुत जबरदस्त कबूतर है ये भी। इसकी क्लोज आईज आपके सामने, इसकी दुम, इसके पार आप देखिए बहुत अच्छे, ये भी मादी है, इसे साजिद भट वाली कहते हैं, ये भी रात को बैठती थी। इनके भी देखे स्टंप अभी लगे हुए हैं, चूंकि इनकी दुम ब्लैक है, ये देख रहे हैं आप, तो स्टंप जो है ना अगर आप यहाँ से पे भी लगा सकते हैं, वो नजर आ रही है मेरे ख्याल में। तो ये इनकी क्लोज दुम है, ये इनका कलर है, चूंकि नाइट को ये डैप करता है, क्लोज लैंडिंग करता है, तो इसको पंजाबी में चौका वाला कहते हैं। और ये देखें इनके स्टंप्स वगैरह आपके सामने, पर के ऊपर ये देखिए, इनके पर की शेप देखिए, बनावट देखिए, इनकी दुम के भी देखें स्टंप्स वगैरह लगी हुई हैं, ये क्लोज करके ये 1-to-1 बाजियों में ये परफॉर्म करते रहे। इस कंपटीशन में थी, चूंकि पहले दिन इनके दो कबूतर, तीन कबूतर रात रुके थे, फिर उनमें ये डाले गए थे। ये कलर देखिए, ये देखें, ये सुबह वापस आया था उस दिन, लेकिन इन्होंने इसको दोबारा कंपटीशन में डाला नहीं है। ये इसका कलर देखिए, ये पहले दिन रात रहकर सुबह वापस आए थे। ये क्लोज आई देखिए, ये इनकी दुम, ये देखे ये ब्लैक टाइगर,
ये भी पहले दिन जो है ना रात रुकिया था, सुबह वापस नहीं आया था। तो बाकी ये भी कंपटीशन में पहले दिन उड़ा, ये सबसे अच्छा कंपटीशन होता है। जैक भाई खुला ली इतना वो तो चलो मुकाबले जी उड़ गई है, बदान से जेड़ा उड़े बखा, लेकिन सब तो अच्छा कबूतर परवादी सड़ा एक कबूतर सी। ये देखे जो पंजाब के टाइगर है आपके सामने, ये कबूतर तमाम जो आपके सामने है 13 के करीब हैं, क्योंकि दो इन्होंने वो भी डाले हैं जो सुबह आए थे, उसके बाद उनको डाला नहीं है, 11 पूरे हैं। ये वो फोर्स है इनकी जो पंजाब लेवल पर और 1-to-1 परवाजी मुकाबलों में ये फोर्स जेठ में आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस का मजारा किया आपके सामने। उस्ताद साजिद भट्ट साहब और शगिर्द उस्ताद मोइन नवाज घुमन साहब, आज हम स्पेशली इनकी जो है ना इंटरव्यू करने इनकी छत पर आए हुए हैं। कोई इतना व्यूज नहीं है, कोई इतनी बड़ी छत नहीं है, कोई इतनी वसायल वाली नहीं है, कोई अच्छी लोकेशन नहीं है, लेकिन अगर परफॉर्मेंस देखा जाए तो पंजाब में क्या पूरे पाकिस्तान में कमाल परफॉर्मेंस। देखें ये इनकी जहानत, मेहनत, इनका इन परिंदों के साथ प्यार, इनका लगाव, इनकी 24 आवर सर्विस इस शौक में। इनके सामने ये बर्ड्स हैं आपके सामने है। एक बार फिर आप शौक करें, इन कबूतरों ने 4 चैंपियंस को और 9 कार कंपटीशन जिन्होंने विन किया उनके खिलाफ आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस का मजारा किया। ये फोर्स आपके सामने है, इनकी तैयार उस्ताद साजिद भट्ट की तैयार फौज आपके सामने, और आज हम लाइव इसको दिखा रहे हैं। इंशाल्लाह यूट्यूब चैनल पर जितने भी लोग देखने वाले हैं, जितने भी मेरे व्यूज हैं, वो इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल का आइटम दबाएं, और मजीद वीडियो के लिए हमारे जो वीडियोस का वेट करें। आपका बहुत शुक्रिया, हमारे आप साथ जुड़े रहे, हमारे वीडियोस देखे, और उस्ताद साजिद भट्ट साहब का बहुत शुक्रिया कि आज उन्होंने हमें टाइम दिया, और खसूसी तौर पर ये आज यूट्यूब पर पहली जो मैं इंटरव्यू और इस क्या नाम है वीडियोस का लोगों को बड़ी शिद्दत से इंतज़ार था, और आज इंशाल्लाह ये लोग जो बरूने मुल्क में हैं, जो मुख्तलिफ कंट्रीज में हैं उसूल रोज़गार के सिलसिले में, वो भी ये देखेंगे ये फोर्स और उस्ताद साजिद भट्ट का इंटरव्यू। एक दफ़ा फिर मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। एक ये कबूतर है, ये भी 1-to-1 बाजियों में और कंपटीशन में था। इनका क्लोज ये देखी, कलर भी अभी भी नज़र आ रहा है इनका, और ये देखें इनकी दुम भी, चूँकि इन्होंने असू में इनको बिल्कुल नहीं उड़ाया और ये उसी हालत में यहाँ पड़े हुए हैं। खसूसी जो तौर पर जो बात करना चाहते हैं उस्ताद साजिद भट्ट साहब, चूंकि बेबी पिजन के इन्होंने पिछले सीजन 76 के मुकाबले खेले थे, लेकिन इनकी बड़ी ख्वाहिश है कि 76 चूंकि किमियागिरी का मौसम नहीं होता और इतना कबूतर परवरों में इतनी कमाल और फन की कोई बात नहीं होती, तो प्लीज अगर किसी ने हमारे साथ बेबी पिजन के मुकाबले तय करने हैं तो हार्ड के मुकाबले करते हैं। बाकी ये आप बता देते हैं सर जी, गल ये है कि 76 जेड़ा है किमिया गरी तो उस्तादी तो चौंदी को नहीं है, ठीक हो गया, ठीक है, बीमारियां का मौसम होता है, वायरस ही नहीं जान छड़दा है, जी सही ओरिजिनल गल है, जी गलत गल नहीं जायद भाई करनी है, ओरिजिनल गल है बीमारी नहीं जान छड़दी है, तरह तरह के बच्चे आमदे हर घरों बच्चे आमदे वायरस नहीं जान छड़दा है, अगर जिन्हों चोखा शौक है ना, चोखा जिन्हें शौक है, जिन्हें उस्तादी तकनी है, वह बच्चे मेरे हाल च डाक उस्तादी तक ला, बहुत अच्छा, पंजाब च के पूरे पाकिस्तान जिथे को दिल करता है किसी का मेरा उस्ताद का मेरा को रीफ हो उन्हें बच्चे दाने आने मेरे नाल उस्तादी तकनी होवे हाड़ च मेरे उस्तादी तक लवो अल्लाह की मेहरबानी नाल चंद दस देंगे। तुसी अपने उस्ताद दी मशावरत नाल ऐ कर रहे हो ऐलान? जी अल्हम्दुलिल्लाह जी, माशाल्लाह जी, समझ गए, मैं अपने उस्ताद मोहतरम नूं इह गल कही है, मैं कहा उस्ताद मोहतरम 76 है वायरस दा टाइम हुंदा वै, बीमारी जान नहीं छड़दी, को मजा नहीं आंदा, ठीक है, बच्चा चलो उड़ के आवे, हाड़ होवे, गर्मी होवे, पता लगे कि सांबो अगले दिन डाणा है, यह भी कोई गल नहीं के नागत है, मेरे लगातार अगर किसी डाले ने बच्चे 5 दिन 7 दिन 11 दिन लगातार बच्चे मेरे डाल हुआ, लेकिन हाड़ हाड़ ठीक मैं 76 मदद करांगा, मैं सब भरावां गए, सब मुहालफा गए, भरा ने मेरे कबूतरबाजी का अपनी जगह है,
लेकिन मैं मदद करांगा। ये नहीं है मेरे घर ही वायरस पैंदा वै, हर एक दे घर वायरस पैंदा वै। सर्दी होंदी है, बच्चे सारिया लियावने होंदे, सब दे बीमार होंदे, कल्ले मेरे दे बीमार नहीं होंदे है, ठीक है सारे नाल। लेकिन ये है कि अगर बच्चे जोड़े उस्तादी तकनी है तो वो हाड़ विच, हाड़ दे विच फिर पता लगे, बच्चा उड़ के आवे उन्हें सांभो, अगले दिहाड़े बाद उन्हें तैयार करो, फिर उन्हें उस्तादी उस्तादी है, चेत्र च उस्तादी का पता नहीं लगता, और नेरे च काम टिका रहा, ठीक है सर जी, बहुत है, और नेरे च काम टिका रहा, उस्तादी का पता नहीं लगता, बहुत मेहरबानी। इस तरह के हूं असि चेत्र च सानू मेरा मतलब हो असी मुकाबले हार गए हैं, बुरी तरह हारे, भेड़े होकर हारे हैं, बिल्कुल सही गल है, जैनवन गल करते हैं, जैनवन गल करते हैं, सारी दुनिया को पता है बुरे मुकाबले आ रहे हैं, लेकिन जेठ जो तुम्हारी, लेकिन अल्लाह की मेहरबानी नाल जेठ आया तो तको हां कैसा अल्लाह ने बहुत जबरदस्त, बड़ी इज्जत, बड़ी बड़ा घट गल ही नहीं हुई, अठ दे घर तो थले, मैं कहना कि जेलम दे विच जितने भी लोग सन जो ही शाम की अजान होंगी सी तेना की छादा रोक बिल्कुल, और हजारा की तादाद दुनिया खलोती होंगी सी, नाइट कबूतर बैठ दे देखे एक एक पांच पांच चार चार बैठे, और बड़ा मजा आया, और बुढ़े बुढ़े जेडे बंदे ने जेडे बुढ़े बुढ़े सोटियां फड़ के जाने वो भी साजिद बाड़ का शौक तकन लिये इतने आने, और फुल आली मादी ने रिकॉर्ड परफॉर्मेंस का मुनारा किया, जिनिया भी मादिया सारिया फुल तो भी उत्ते, लेकिन चूंकि वो एक मशहूर हुई सी और बहुत अच्छी मेहरबानी साहब उस्ताद साजिद बाड़ साहब उनकी पूरी टीम आज इनके छत पर आपके सामने है, इनके शागिर्द हैं, ये तमाम शागिर्द, ये देखे एज में उनसे बड़े हैं लेकिन महारत में, किमियागिरी में, जहानत में, कबूतर उड़ाने के फन में उस्ताद साजिद बाड़ साहब फखरे दुनिया है, ऐसे लोग इन्हें फखरे दुनिया नहीं कहते, और ऐसा नाम पैदा करना हर प्लेयर का काम नहीं है, हर प्लेयर में ये क्वालिटीज नहीं होती, हर प्लेयर में इतना इतनी पावर इतनी स्ट्रेंथ नहीं होती कि वो अपने आप को फखरे दुनिया कहलाए, इन्होंने कबूतर उड़ाकर फखरे दुनिया का खिताब लिया है, ऐसे नहीं लिया, लेकिन तमाम ख्वाहिशात होती हैं हर आदमी की कि वो जेठ के मौसम में आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस का मुजाहरा करें, अपने कबूतर को अपनी कीमियागिरी को साबित करें, लेकिन साबित करने के लिए बड़ा कष्ट काटना पड़ता है, मैं भी 20 साल से इन्हें देख रहा हूं, ये बहुत छोटे थे जब इस शौक से जुड़े हुए हैं, उस वक्त मुझे अभी तक याद है एक बहुत बड़े उस्ताद को जब उन्होंने तमाम जेलम के शौकीन हजरात को चैलेंज किया था, इस आदमी ने सबसे पहले उस चैलेंज को एक्सेप्ट किया था और उससे वन टू वन प्रवासी मुकाबले तय करके जीते भी थे, ये शुरू से ही इनको जुनूनियत से ज्यादा कबूतर परवरी का शौक है, और आज हम इनकी छत पर पहला जो यूट्यूब चैनल पर इंटरव्यू चढ़ाने जा रहे हैं, आज सारी दुनिया इनको देखेगी, इनकी परफॉर्मेंस के मुतालिक भी, इनके पिजन्स के मुतालिक भी, और इनके स्टेप के मुतालिक भी, इनके शागिर्दों से आप सामने मौजूद हैं, इनकी टीम अपने उस्ताद के साथ मलिक शरोज साहब, चूंकि वो मैंने पहले भी अर्ज किया है कि वो कुछ घर में उनकी कोई फंक्शंस है जिसकी वजह से वो यह शिरकत नहीं कर सके, लेकिन बतौर नुमाइंदा उनके तमाम ग्रुप्स मेम्बरान इधर मौजूद हैं, तमाम साथियों का उस्ताद साजिद बाड़ साहब का, ये भाई जो सामने बैठे खड़े हैं, इनका इनके शागिर्दों का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू भाई।